And what is PA? What we know is that PV is equal to nRT. So P is equal to nRT upon V plus N2RT upon V. Suppose I am taking the volume and temperature as same. Then it means N1RT by V, we can take it as common. Since it is N1 plus N2. So this is my P total. Okay, and what I told you is that PA is equal to N1RT upon V. P2 is equal to N2RT upon V. This was what we had done yesterday. Okay, and today I told you that we will be doing lots and lots of numerical questions. Okay, we are periodic, I think we are in the month of January, first week, around 10th of January. So states of matter, whatever is the syllabus of second term, including states of matter. So that will be coming in the exam. Okay. Now these relations we have got. Now if we are supposed taking P1 upon P total, what is it? Can anyone tell me what is the meaning of P1 upon P total? What is P1 upon P total? This is my P1 and this is my P total. What is the relation between P1 upon P total? P1 means N1. Ma'am, N1 plus N2. Yes, very good. Into RT, N1 plus N2 upon P. Okay? So this is P1 upon P total. So what we can see is V is getting cancelled, R and T are getting cancelled. So it is equal to N1 upon N1 plus N2. Now what is given moles upon total number of moles? What is the meaning of given number of moles? What is the meaning of mole fraction? Aapne term padhi thi chapter solutions, chapter pehle, but chapter first mein, what is the meaning of mole fraction of a particular component? It means the number of moles of that component upon total number of moles. Achha, maine do solutions liye the, three liye the. Okay, then you get PC, PA plus B plus C. So this will be equal to plus N3, R3 upon B. Okay, N1 plus N2 plus N3. So if I am taking the three solutions, so I can write for three solutions. It can be more than one. It can be 2, 3, 4, 5, whatever is it. Okay. So if I am taking the three solutions, means given number of moles upon total number of moles, and this is called as the mole fraction of the component one. If I am taking three components, 1, 2, and 3, so this is called as mole fraction of the component one. So what we can also say that P1 is equal to chi1 into P total. That is, this is the relation between the partial pressure and the total vapor pressure. The partial pressure is equal to mole fraction of a component into the total pressure. And this is only for gases. That is law we are doing only for gases. This is also used in your class 12. We are doing all the gas law. So this we are taking only for the gas. Okay. So with this I have told you the Dalton's law also. Now we are doing the questions based on this. So I am starting from question number. Have you earlier done any back exercise question when Ashwarya ma'am was taking classes? No, ma'am. Okay. So today we are going to do, and I am taking the mixed questions. Either it will be Boyle's law will be used. Boyle's law is P1 V1 is equal to P2 V2. It can be Charles law, V1 upon T1 is equal to V2 upon T2. It can be combined gas equation, P1 V1 upon T1 is equal to P2 V2 upon T2. It can be ideal gas equation. Okay, so we are taking the numerical based on all these. All the laws. So now you have to identify which relation we are going to use. Okay.
The first question that I am taking is question number 5.7. Who is going to make the question? Sayam, the 8 minutes, and you can start reading the question. Waiting for the question to be done. This is the first. Keeping your interactive book open. Yes, Sayam, say yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am, present. Ma'am, I was finding my book. Ma'am, I was just taking out my book from the room. Yes. Your voice was low earlier. Yes, ma'am. Okay, thank you. About your voice. Now tell me, read the question, Daman. First question. Question number 5.7. What will be the pressure exerted by a mixture of 3.2 gram of methane and 4.4 gram of carbon dioxide contained in a 9 dm cube flask at 27 degrees Celsius?
ओके टेम्परेचर किसमें होना चाहिए दमन, केल्विन में या सेल्सियस में? केल्विन. केल्विन. टेम्परेचर इज ऑलवेज इन केल्विन, ये पॉइंट ध्यान रखना है. ओके नाउ व्हाट वी हैव टू कैलकुलेट इज द टोटल प्रेशर एक्सर्टेड बाय अ मिक्सचर ऑफ मीथेन एंड अ मिक्सचर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. टोटल प्रेशर मींस वी हैव टू यूज द डाल्टन्स लॉ. So total pressure is equal to partial pressure of methane plus partial pressure of carbon dioxide. Is it okay? Now what is P? PV. How to calculate the P? What is the meaning of P? PV is equal to nRT. So P is equal to N1 RT upon V1. अच्छा दोनों के केस में temperature same है या different है? दोनों के केस का temperature same. So I can there is no need to take T1 and V1, so I am taking N1 RT upon V plus N2 RT upon V because pressure and total हमें volume and temperature दोनों cases का अलग अलग नहीं दिया हुआ है, same. ठीक है, so what I can take is N1 plus N2 as common, RT upon V common ले लिया मैंने, तो क्या बच गया N1 plus N2, so total pressure is equal to total number of moles into RT upon V. दो गैसेस है, वन ऑफ देम इज मीथेन एंड अदर इज नंबर ऑफ मोल्स मींस मास इज अपॉन मोलर मास का इसको कि 60 प्लस कार्बन डाइऑक्साइड का मास ग्राम इज 4.4 एंड मोलर मास इज 44. नाउ व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आर, व्हाट इज मीनिंग ऑफ डी एंड क्यू? इफ द वॉल्यूम इज इन डी एंड क्यू, मैम ऑल एड्रेस वाज फॉर डी एंड क्यू. 1 liter is equal to 1 dm cube. So dm cube is same as liter. So if conversion is simple, simple, R is same. So R ki value kya lekin mein aapko that is 0.0821 liter atmosphere mole inverse Kelvin. But two values are same. One is P value, that is population, but commonly included. Agar bar mein hota to 0.0831 बाद में जो
ऐसा तो नहीं है कि ना मैं एग्जाम में प्रेशर एटमॉस्फेयर एक बार या फिर हॉस्टल में या टू वीक के बाद हॉस्टल में गया एग्जाम में भी किसी से रख सकते हैं Calculate the temperature 4 mole of a gas occupying 5 dm cube at 3.32 bar. R is equals to 0.083 bar dm cube Kelvin inverse mole inverse. मैं क्लियर है आ गया इसका 50 केल्विन आंसर एक मिनट बेटा काम करने के लिए इस लाइट मैंने बेटा सारी सेटिंग्स दोबारा से चेक कर ली है ओके सो दिस वाज माय पी टोटल क्या आ गया था सॉरी तो टेम्परेचर इज इक्वल टू 5 इनटू दिस एंड 0 15 6 15 16 इनटू 0 सो व्हाट द आंसर नाउ 50 केल्विन Okay, so
So you can see that most of the questions are quite easier. Okay, next question number 5.6. Who is going to read, Siddhant? Question number 5.6. Yes, Siddhant. Manshika, can you read the question? Question number 5.6. The drain cleaner Drainex contains small bits of aluminium which react with caustic soda to produce dihydrogen. What volume of dihydrogen at 20 degrees Celsius and 1 bar will be released when 0.15 gram of aluminium reacts? Yes. So it means the drainage जो आपका use होता है that contains basically आपको in this the most important thing is how to make the equation. So it says that drainage contains small bits of aluminium. I am right. Aluminium plus KOH. That is? Aluminium plus KOH. Caustic soda. NaOH. Water check करना होगा आपको. So it means drainage में aluminium present है which is reacting with caustic soda और actually में दोनों solid नहीं हो सकते. जब भी drainage react करते हैं तो उसमें क्या present होता है? Water. ठीक है ना, एल्यूमिनियम सॉलिड है, NaOH भी सॉलिड है, वाटर कंप्लीट है. ये इक्वेशन आपके बहुत बार यूज होते हैं टेंथ में आपके लिए इक्वेशन. एंड व्हाट वी आर गेटिंग इज हाइड्रोजन गैस तो सामने आपको एक NaCl2 सोडियम एल्यूमिनियम प्लस हाइड्रोजन गैस. वो शायद जैकेट में ना अटक जाते हैं. ओके, हाँ बोलो. क्या ये हमारा कौन से टेम्परेचर पे होते हैं कंडीशन जो हम करते हैं कि मोल कॉन्सेप्ट होते हैं, कौन से टेम्परेचर पे होते हैं? 273 केल्विन, यस और नो? 293 केल्विन. हम जनरल क्या कंडीशंस लेते हैं? 273 केल्विन. लेकिन जनरली हम टेम्परेचर क्या लेते हैं? 273 केल्विन, यस और नो? ठीक है, तो इट मींस अगर मैं ये मोल कॉन्सेप्ट लूंगी तो इट मींस एट 273 केल्विन व्हाट वी नो इज दैट टू मोल्स ऑफ एल्यूमिनियम प्रोड्यूसेस बैलेंस इक्वेशन. देखो, 3 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन गैस, यस और नो? This is at STP. At STP. हमने यहाँ पे 273 केल्विन लिया. बेटा ये जो
मोल कॉन्सेप्ट होते हैं ये हमारा एसटीपी पे होते हैं, जहाँ पर हम स्टैंडर्ड टेम्परेचर जनरली आप कैलकुलेशन में क्या लेते हैं 273 केल्विन। प्रीवियस क्वेश्चंस में तो ऑर्बिट टेम्परेचर दिए हुए हैं, वो अगर क्वेश्चन में हमें प्रोवाइडेड है। इसमें देखो क्वेश्चन में हमें एक्सपेरिमेंटल कंडीशन पे 20 डिग्री सेल्सियस दे रखा है, लेकिन जो जहाँ पर आपने PV is equal to NRT given है, या तो वहाँ पर टेम्परेचर गिवन होगा, लेकिन यहाँ पर मेरे को बता रहे थे कि जो हमारी अगर टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस है then this much amount of hydrogen आपको निकालना है कितना प्रोड्यूस होगा। लेकिन जो हमारा मोल कॉन्सेप्ट वैलिड होता है 20 डिग्री पर नहीं होता, दिस इज 0 डिग्री सेल्सियस दैट इज 273 केल्विन। तो जब भी हम मोल कॉन्सेप्ट यूज करेंगे आपको टेम्परेचर क्या लेना होता है 273 केल्विन। एक बार देखो आपको समझ आ जाएगा, अगर मैं जो ये इक्वेशन है ये इक्वेशन मेरी एसटीपी पर गिवन है, एसटीपी का क्या मतलब है कि जो टेम्परेचर है वो मेरा कितना होना चाहिए 273 केल्विन। 273 केल्विन पे 2 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन आर प्रोड्यूसिंग 3 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन गैस, ठीक है। और आपको हाइड्रोजन मोल्स ऑफ H2 गैस नहीं आना चाहिए था, क्या चाहिए वहाँ पर 2 मोल्स ऑफ H2 गैस नहीं आना चाहिए था। ऑक्सीजन देख लो यहाँ पे 2H2 हो गया। अब ठीक है बैलेंस है ना इक्वेशन, यहाँ पर 4 ऑक्सीजन हो गई थी और यहाँ पर हो गए 2 प्लस 4, ठीक है। तो एट 273 केल्विन 2 मोल्स ऑफ एल्युमिनियम आर गिविंग अस 3 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन गैस, इज द पॉइंट क्लियर? अब आगे आपके क्या करना है, यू हैव टू कैलकुलेट, आपको एल्यूमिनियम का मास दे रखा है और आपको हाइड्रोजन का निकालना है वॉल्यूम। तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ 2 मोल्स में क्या मतलब, एल्यूमिनियम का मास होता है 27 ग्राम्स, तो मास ऑफ 2 मोल्स विल बी 54 ग्राम्स ऑफ एल्यूमिनियम गिव्स अस। अब हाइड्रोजन का मेरे को वॉल्यूम निकालना है, सो व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन एट एसटीपी, एसटीपी पे कोई भी गैस कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है 4 ऑफ हाइड्रोजन गैस, क्योंकि मेरे को हाइड्रोजन का वॉल्यूम निकालना है, सो आई एम कन्वर्टिंग इट इनटू लाइक दिस, सो इट मींस दैट 54 मोल्स ऑफ एल्युमिनियम गिव्स दिस मच लीटर्स ऑफ हाइड्रोजन गैस। नाउ 54 ग्राम्स से इतने तो 0.15 से कितना होगा 3 इनटू 22.4 upon 54 into 0.15 liters of hydrogen gas. Just solve it. What is this equal to? Ma'am, वहाँ पे 54 gram of aluminium कैसे है? Aluminium का जो mass होता है 1 mole of aluminium, इसका aluminium का जो atomic number होता है 13 है, atomic mass होता है 27. तो 1 मोल ऑफ एल्युमिनियम इज इक्वल टू 27 ग्राम्स, मोल कॉन्सेप्ट। 2 मोल्स कितने के इक्वल होंगे 54 ग्राम्स, यस, ठीक है। नाउ वी हैव टू सॉल्व इट, इसको सॉल्व करो एंड जस्ट टेल मी द वैल्यू। 0.1866 liters of hydrogen gas, is it okay? So it means that we have got the volume of hydrogen gas at STP. इससे आपका STP पर आया, लेकिन आपको इस पे किस कंडीशन पे चाहिए? When temperature is 20 degree Celsius, so what will be the equation you will be using? What will be the equation that will you will be using? PV is NRT. नहीं, PV is equal to, आपको एक कंडीशन पे टेम्परेचर दे रखा है, आपको दूसरा कंडीशन पे आपको टेम्परेचर मतलब 273 डिग्री पे दे रखा है और आपको 293 पे निकालना है। तो अगर दो डिफरेंट कंडीशन होती है देन व्हाट वी आर यूजिंग इन कौन सा क्वेश्चन ये वाला मैं बता देती हूं। What you will be using is P1V1/T1 is equal to P2V2/T2. All of you know this equation? Yes, ma'am. Yes, ma'am. ठीक है, अब इससे कैसे करोगे?
ये मेरा हो गया एक्सपेरिमेंटल और ये मेरा हो गया एसटीपी पे, ठीक है। अगर जो एक्सपेरिमेंटल कंडीशन से मुझे निकालना है, एक्सपेरिमेंटल कंडीशन में टेम्परेचर कितना गिवन है मेरे को, 293 केल्विन, प्रेशर कितना गिवन है 1 बार, और मेरे को वॉल्यूम निकालना है। एक्सपेरिमेंटल में मैंने वॉल्यूम मेरे को निकालना है, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंटल में मेरे को टेम्परेचर गिवन है, प्रेशर गिवन है, आई हैव टू कैलकुलेट इज वॉल्यूम, इज इट ओके। अब मैं एसटीपी पर देख रही हूँ, जो मैंने कैलकुलेशन की है दैट आई हैव डन एट एसटीपी, एंड एट एसटीपी प्रेशर इज 1 atm, दैट इज 1.013 बार, 1 भी ले लो इट्स ओके। वॉल्यूम आपको कितना निकाला है आपने, वॉल्यूम यू हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड, आपने जो वॉल्यूम निकाला है दिस यू हैव कैलकुलेटेड एट एसटीपी, तो वॉल्यूम इज 0.186 लीटर्स अपॉन टेम्परेचर आपने लिया था 273 केल्विन, यस और नो। You are relating experimental conditions with STP. आपको दो different volumes, आपको STP पर आपने निकाल लिया volume और आपको किस पे convert करना है 20 degree पे, तो यानी you are given two different conditions. STP पे हमने pressure लिखा है, क्या चीज़? हमने STP पे pressure क्या है? STP पे pressure क्या है? STP पे generally हम pressure लेते हैं 1 atm, and the relation between atm and bar is 1 atm is equal to 1.013 bar. और इसमें मैं आपको यही बता रही हूँ कि अगर आप 0 मीटर ले रहे हैं, मैम ये एसटीपी पे कब लेना है? एसटीपी तो हमारे जो मोल कॉन्सेप्ट के रिलेशन होते हैं, दैट 1 मोल ऑक्यूपाई अ वॉल्यूम ऑफ 22.4 लीटर, दिस इज एट एसटीपी, ठीक है। तो अगर मैं ये बैलेंस्ड इक्वेशन के बेसिस पे व्हाटएवर कैलकुलेशंस आई एम डूइंग, दैट मींस आई विल बी डूइंग एट एसटीपी। मोल कांसेप्ट आपका कब वैलिड है? एसटीपी पे। एसटीपी मींस स्टैंडर्ड टेंपरेचर एंड प्रेशर। स्टैंडर्ड टेंपरेचर हम लेते हैं 273 केल्विन और स्टैंडर्ड प्रेशर मैं लेती हूं, जो आपका एसटीपी पे स्टैंडर्ड प्रेशर होता है दैट इज इक्वल टू 1 atm और 1.013 bar, ठीक है। तो STP पर मेरा दिस इज द स्टैंडर्ड टेम्परेचर, प्रेशर और स्टैंडर्ड टेम्परेचर होता है 273 केल्विन, यानी ये जो मैंने कैलकुलेशन किया और वॉल्यूम निकाला ये मैंने किस पे निकाला? STP पे। STP का मतलब स्टैंडर्ड टेम्परेचर ऑफ 273 केल्विन एंड स्टैंडर्ड प्रेशर ऑफ 1 atm और 1.013 bar। सो दिस वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन गैस दैट आई हैव कैलकुलेटेड, दिस आई हैव कैलकुलेटेड एट STP, ठीक है। यानी एसटीपी पे मेरे को प्रेशर और टेम्परेचर तो फिक्स ही होता है, मुझे मालूम है, वॉल्यूम भी मुझे मालूम है, और मेरे को कब निकालना है, लेकिन व्हाट क्वेश्चन था, व्हाट विल बी द वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन एट 20 डिग्री सेल्सियस एंड प्रेशर ऑफ 1 बार। और जो मेरे को कैलकुलेट करना है वो मेरे को कब करना है, जब मेरा प्रेशर होगा 1 बार और टेम्परेचर होगा 20 डिग्री सेल्सियस मीन्स 293 केल्विन, दैट व्हाट विल बी द वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन। तो एक कंडीशन से आपको निकालना है, दूसरी आपने एसटीपी पे निकाल चुके हो वॉल्यूम, तो हाउ टू कोरिलेट बिटवीन दीज टू कंडीशन, फॉर दिस आई एम यूजिंग इज द कंबाइंड गैस इक्वेशन, ठीक है। आप एक दो क्वेश्चन और करोगे आपको और कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे, इसलिए मैंने कल आपको कहा था सारे एक बार लॉस याद कर लो। तो V1 क्या हो गया, 1.013 इंटू 0.186 अपॉन 273, यहाँ पर नीचे 1 इंटू 293, ये आ गया आपका V1। नाउ यू कैन सॉल्व इट, सॉल्व करके देखो आंसर बताओ मुझे, ऑलमोस्ट सेम ही आएगा, ज्यादा फर्क नहीं आएगा आंसर। मैं आपको वैसे बता देती हूँ, आंसर इज अप्रोक्सीमेटली 203 mA। इसके आपको इंडेक्स क्वेश्चन और बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन अच्छी तरह से करने हैं, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर
5.17 I am taking. Question number 5.17. Who is going to read the question? Any one of you? May I? Yes, you can read. Ma'am, the question is, calculate the volume occupied by 8.8 gram of CO2 at 31.1 degrees and 1 bar pressure. R is equal to 0.083 bar liter Kelvin inverse mole inverse. Okay. Now let's see which formula you have to use. This is the first step you have to decide. What we have to calculate is the volume. Ma'am, okay. Question number is 5.17. You have to calculate its volume. Temperature is given as 31.1 degree Celsius. Pressure is equal to 1 bar. Mass of carbon dioxide, here my number of moles, here mass of CO2. Is 8.8 grams. What we are given is the value of R. What will be the formula you will use? PV is equal to nRT. After two different conditions, the PV is equal to nRT. Easy question. 1 bar into volume is equal to number of moles, means mass in grams upon molecular mass into R. 0.083 bar liter Kelvin involves molecular pressure ka bar mein temperature kya hoga, what will be the temperature? 304.1 Yes, temperature. 304.1. So you can calculate the volume now. 8.8 point hataya to 0 aa gaya. 88 upon 44 ban raha to the 88. So yahan par aa gaya 2 upon 10. So 0.2 into 0.83 into 304.1 volume aa gaya. And volume will be in liters. Do the calculation and tell the answer. 5.04 liters. 5.04 liters. Okay. Question number 16 thoda baad mein logi. Now ek last question par aa rahi hu. Question number value of N is. N means number of moles. I mean the question value of N is. N maine nikala na beta. Mass itna hai to what is the number of moles? Mass in grams. अपॉन मोलर मास कार्बन डाइऑक्साइड का मास होता है 44.2. ठीक है ओके लास्ट क्वेश्चन दैट आई एम टेकिंग ऑन द टॉपिक इज क्वेश्चन नंबर 5.18 Who can read the question 5.18? Yes. Okay. So it means that in this question, what we are given is 2.9 gram of a gas at 95 degree Celsius. Okay. So let's separate it. Okay. What I am taking is a gas. Gas ka jo mass hai, that is 2.9 gram. टेम्परेचर इज 95 डिग्री सेल्सियस किसी को कन्वर्ट कर दिया करो प्लस 273
So it is equal to 368 Kelvin. So what we know is that temperature, that is 368 Kelvin, and volume, suppose हमने V ले लिया, और दोनों के केसेस में मुझे मालूम है, it contains the same volume at 0.8184 gram of hydrogen. तो अब मेरे को hydrogen दे रखा है, दोनों का volume same है. तो hydrogen का volume है same is the volume of the gas. ठीक है? अब इसका hydrogen का mass कितना दे रखा है? 0.184 gram. और टेम्परेचर दे रखे 17 डिग्री सेल्सियस मींस प्लस 273 इज इक्वल टू 290 केल्विन और दोनों के लिए प्रेशर सेम है अगर इसका प्रेशर पी है इसका भी प्रेशर पी है नाउ कैन यू कैलकुलेट फॉर व्हाट विल बी हाउ कैन यू रिलेट इट मैम प्रेशर तो कांस्टेंट है तो फिर v1 / t1 = v2 / t2 लगा सकते हैं शायद वॉल्यूम मास का कोई यूज नहीं होगा दोनों को डिवाइड कर सकते हैं तो फिर एन की वैल्यू ठीक है चलो इसके लिए लेते हैं दोनों गैसेस के लिए आपका प्रेशर वॉल्यूम कॉन्स्टेंट है और दोनों का सेम है ठीक है तो पीवी इज इक्वल टू n1 r तो सेम ही होते हैं टेम्परेचर है t1 और गैस 1 r की वैल्यू तो फिक्स होती है ओके तो PV इज इक्वल टू व्हाट इज n1 मास इन ग्राम अपॉन नंबर मोलर मास हमें इसका मोलर मास नहीं मालूम इनटू आर इनटू टेंपरेचर इज 368 केल्विन ये आगे इक्वेशन फर्स्ट ठीक है PV इज इक्वल टू nRT r तो गैस कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू सेम होती है तो नंबर ऑफ मोल्स इन मास इन ग्राम अपॉन मोलर मास वी डोंट नो द मोलर मास Now in this case for hydrogen again PV is equal to N2 RT2. दोनों का हमारा temperature, pressure, volume constant है. That I am writing as PV. So PV is equal to number of moles means mass in grams upon molar mass. What is the molar mass of H2? 2. 2 into R into what is temperature? 290 केल्विन किसको किससे डिवाइड करो इसमें हमें मास निकालना था सेकंड बाय फर्स्ट ओके दोनों कर सकते थे हमारे पास इक्वेशन सेकंड डिवाइडेड बाय इक्वेशन फर्स्ट तो पीवी इज इक्वल टू इक्वेशन सेकंड में पहले लिख रही 0.184 इनटू आर into 290 upon 2 ठीक है divided by equation first में भी PV divide कर रहे थे सारा ऊपर वाला ये वाला denominator में आएगा into 2.9 into R into 368 और ये m1 ऊपर चला गया is it okay yes or no yes ma'am Now we are getting it cancelled. R से R cancel हो गया. So 1 is equal to अच्छे 2.9 है. This is 290. ये चलो मैं एक बार ऐसे लिख लेती हूँ. पहले थोड़ा simplify करके 0.184 into 290 into m1 upon 2 into 2.9 into 368. क्या आ गया? Now what is M? I am writing it here. हमें M निकालना है. तो M is equal to 2 into 2.9 into 368 upon 0.184 into 290. And 40 is the answer. Okay. So molar mass is 40. Now what you have to do further? You have calculated the molar mass. Question में क्या निकालना है? Molar mass ही तो निकालना है. ठीक है? Yes ma'am. Yes ma'am. Okay. And अब आपको homework बता रही हूँ मैं 5.19. You can try for homework. 5.13 मैं भी करा देती हूँ. 5.14 होगा. 16 कर लूँगी. आज के लिए बहुत हो गए numericals. 5.16 I will take tomorrow. या भी करा देती हूँ कहोगे तो कराई देती हूँ.
तो आपके यहाँ तक जितने भी क्वेश्चन बचेंगे 5.20 तक दैट यू कैन डू। ओके आप एक दो क्वेश्चन और ले रही हो। ओके क्वेश्चन नंबर 5.13 ले लेती हूँ। मैम कौन से क्वेश्चन करने हैं जो बचेंगे बेटा 50-60% तो मैं करा ही चुकी हूँ, जो बचेंगे कुछ तो अगर डायरेक्ट है तो बुक में आंसर कर लेना, अदरवाइज हमारी को कैलकुलेट कर लेना। इज इट ओके? यस मैम। कर लोगे तो बाकी क्वेश्चन जो डाउट होगा सर पूछ लेना, दैट्स नॉट अ इशू। ओके मेरा क्योंकि लंबा लिया तो मैं क्वेश्चन बहुत ही क्लास में करा दी। 5.13 कैलकुलेट द टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन 1.4 ग्राम ऑफ N2। बहुत इजी क्वेश्चन है। अच्छा कैन यू कैलकुलेट द नंबर ऑफ एटम्स, व्हाट इज द मोल कॉन्सेंट, व्हाट इज द मास ऑफ नाइट्रोजन गैस? कितना होगा N2 गैस का? नाइट्रोजन का एटॉमिक मास 28 ग्राम। सो मोलर मास ऑफ N2 इज इक्वल टू 2 × 14, दैट इज इक्वल टू 28 ग्राम। ओके अच्छा 1 मोल ऑफ N2 इसमें कितने नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स होंगे? 6.022 × 10⁻²। किसी भी चीज का 1 मोल ऑक्यूपाई 6.022 × 10⁻²³ मॉलिक्यूल्स। क्लियर? नाउ मॉलिक्यूल्स को एटम्स में कन्वर्ट करेंगे 2 × 6.022 × 10⁻²³ मॉलिक्यूल्स एंड 1 मोल मींस 28 ग्राम। अच्छा ये एटम्स में मैंने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है? सो इट मींस दैट 28 ग्राम दैट इज 1 एटम्स में कैसे किया आपने? 1 मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं N2 के? 2 एटम्स है ना? यस मैम। 6.022 × 10⁻²³ मॉलिक्यूल्स में कितने एटम्स होंगे? इनटू डबल, 1 मॉलिक्यूल में डबल एटम्स होते हैं, ठीक है? अच्छा नाइट्रोजन के अंदर इलेक्ट्रॉन्स कितने प्रेजेंट होते हैं? एक नाइट्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं? 7 इलेक्ट्रॉन्स, वी नो एटॉमिक नंबर इज 7। सो वन एटम में प्रेजेंट इज 7 इलेक्ट्रॉन्स। क्वेश्चन इज कैलकुलेट द टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। सो वन एटम का मतलब क्या होगा? अपने आप नेटवर्क आता है, अपने आप आ जाता है। अब वन एटम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है? 7। सो आई एम मल्टीप्लाइंग इट बाय 7। इज इट ओके? हां जी, एनी डाउट यू कैन आस्क। आई एम आपके वॉइस लैग हो गई थी तो एक बार को हम दोबारा समझा स्टार्टिंग से समझा देते हैं। अब हमने नाइट्रोजन का मॉलिक्यूलर मास कॉलेज 28 ग्राम। वन मोल कॉन्सेप्ट, वन मोल ऑफ नाइट्रोजन कंटेन 6.02 मैम वो 2.8 ग्राम होगा, 1.4 दिया क्वेश्चन में। और यस मैम 2.8 होगा मैम, मैं आपने कंप्लीट लिख दिया उसके बाद। यस अरे 21 मोल मींस 28 ग्राम, ठीक है? 2 × 6.02 × 10⁻³ और वन एटम में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है? 7, ठीक है? तो आई एम कन्वर्टिंग एट वन एटम इज 7 तो आई एम मल्टीप्लाइंग इट बाय 7 तो 7 मिले। तो इट मींस दैट 28 ग्राम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है? 1.4 ग्राम। मैम आपकी वॉइस और वीडियो बहुत ज्यादा लैग हो रही है। यस मैम कुछ भी समझ नहीं आ रहा। दोबारा करो, मैं दोबारा जो एंटर पे देखो एक बार। छोटी सी मिस्टेक है मैम, 2 × 1.7 इलेक्ट्रॉन्स बता रहे थे मैम, आप रिपीट कर दो। मतलब 28 ग्राम्स में 28 ग्राम्स में
इसमें एटम्स प्रेजेंट हैं, एटम्स को फिर मैंने इलेक्ट्रॉन्स में कन्वर्ट कर दिए इनटू 7 इलेक्ट्रॉन्स, इट मींस 28 ग्राम्स में इतने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। इज द पॉइंट क्लियर? यहां तक समझ आ गया? यस मैम। अब क्वेश्चन में मुझे निकालना है कि 1.4 ग्राम ऑफ एंटू में कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। ठीक है, तो 28 ग्राम में कितने हैं, तो 1 ग्राम में कितना होगा? एंटू इनटू 6.22 इनटू 10 टू द पावर 23 अपॉन 28। ठीक है, 1 ग्राम में इतना हो गया। 1.4 ग्राम में कितना होगा? दिस इनटू 1.4। कौन सा बोर्ड लिखना? हम राइट साइड का बोर्ड लिखना। अब दिख रहा है? यस मैम। ठीक है, तो 1 ग्राम में कितने हैं, तो 1.4 ग्राम में कितना होगा? इनटू 1.4 2 इनटू 6.022 इनटू 10 की पावर 23 इनटू 7 अपॉन 28 into 1.4. Okay. Now I have to solve it. So main yahan se 7 kar do 28. Yahan par aage 2. Agar main isko isse cut karungi aage 3.011. Aapko jaise marzi karna hai kar sakte ho. To aage 3.011 upon क्यों निकाल रहे हो, पूरा निकालो आंसर। प्रॉपर वैल्यू होनी चाहिए। four point one five four into ten to the power twenty three आएगा। आंसर इज अप्रोक्सीमेटली 4.3 इंटू 10 की पावर 23। या आप इसको 3.011 को आप 3 भी लेके कर सकते हो, 3 इंटू 14 इज 4.2। तो आंसर इज अप्रोक्सीमेटली 4.2 और 4.3 इंटू 10 रेज पावर 23 इलेक्ट्रॉन। क्लियर? यस मैम। ओके, सो नाउ आई एम स्टार्टिंग विद द नेक्स्ट टॉपिक। टू मोर एंड मोर प्रैक्टिस ऑफ न्यूमेरिकल, सच एक पेलोड वाला एग्जाम्पल है क्वेश्चन नंबर 5.16। मैं करा देती हूँ, थोड़ा लंबा क्वेश्चन है, क्वाइट डिफिकल्ट। ठीक है, थोड़ा सा इसकी कुछ फॉर्मुलेज है जो आपको रटने पड़ेंगे, क्योंकि पूरे क्वेश्चन करा देते ये भी कराई देती हूँ। जस्ट नोट इट डाउन, क्वेश्चन रीड करो अपने आप एक बार। रीड द क्वेश्चन 5.16, इट इज क्वाइट अ लेंथी क्वेश्चन एंड अ वेरी टिपिकल डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 5.16। इसमें एक्चुअली में कुछ फॉर्मुलेज आपको क्वेश्चन में ही दे रखे हैं जिसको आपको यूज करना है। ठीक है, नाउ द क्वेश्चन स्टार्ट्स एज पेलोड इज डिफाइंड एज। आपको सबसे पहले क्वेश्चन में ही पेलोड की डेफिनेशन दे रखी है। वी डोंट नो व्हाट इज पेलोड, इट इज इक्वल टू मास ऑफ डिस्प्लेस पेयर। एंड द मास ऑफ बैलून,
अच्छा बैलून का मतलब बैलून अगर मेरा फिल्ड होना चाहिए, बैलून के अंदर कुछ तो होगा, हवा होगी या कोई गैस होगी, तो आई एम स्पेसिफाइंग इट. पेलोड इज डिफाइंड एज द डिफरेंस बिटवीन द मास ऑफ डिस्प्लेस्ड एयर एंड मास ऑफ बैलून. बैलून मींस इट शुड बी अ बैलून दैट शुड बी फिल्ड विद सर्टेन गैस. कैलकुलेट द बैलून पेलोड व्हेन अ बैलून ऑफ वेट एयर. अब आपको एक बैलून दे रखा है जिसका रेडियस है 10 मीटर और बैलून का जो मास है क्योंकि जो वेदर ऑब्जर्वेशन से बैलून होते हैं वो बहुत हैवी होता है बैलून, ठीक है, तो आपको ये दे रखे मास ऑफ 100 kg इज फिल्ड विद हीलियम. यानी जो बैलून का रेडियस है 100 मीटर और बैलून का जो मास है 100 kg. मीन खाली बैलून को ही तो मैं फिल करूंगी हवा से या हीलियम से, ठीक है, तो ये जो मेरे को मास दे रखे वैक्यूम बैलून का मास है, ठीक है, तो बैलून जो है वो 100 grams का है एंड इट विल फिल्ड विद हीलियम at a pressure of helium. Helium is filled in balloon. I am writing first all the things. Helium is filled in balloon at 1.66 bar at 27 degrees Celsius. A density of air is equal to 1.2 kilogram per meter cube. So, और R की वैल्यू आपको given है, R is equal to 0.083 bar meter mole inverse Kelvin inverse. So in the starting, I have only written whatever is given to you in the question. Yes or no? Yes, ma'am. Okay. Now in the starting step, what is the meaning of payload? Payload means mass of displaced air and mass of filled balloon. अच्छा balloon का mass कैसे निकालोगे? What is the mass of filled balloon? It means mass of vacant balloon 100 kg plus mass of helium. तो मैं हम helium का mass निकालेंगे. हाँ, ठीक है. तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ mass of filled balloon. Is equal to mass of balloon plus mass of helium filled. ये मेरा step one है. This is my step one. First step में मेरे को ये चाहिए कि mass of displaced से मैं बाद में निकालना, पहले मैं mass of filled balloon निकालूँ. Mass of filled balloon means mass of helium plus mass of helium filled. How to calculate the mass of helium? What we know is that PV is equal to nRT. Yes or no? Yes, ma'am. ठीक है, मैं मास ऑफ हीलियम कैलकुलेट कर रही हूँ. PV is equal to nRT. Now helium gas is filled in the balloon at 1.66 bar at 27 degrees Celsius. So what is the pressure of helium? 1.66 bar. And here we do not have volume, so how will you find n? Okay, what is the volume? Volume is the radius direct commencement. हाँ, volume किसका होगा? Volume of balloon? हम balloon का. Volume of helium जितने balloon है उतनी तो fill होगी. तो volume of balloon क्या होता है? Volume of balloon radius direct है 4/3 πr³ हो गया. Yes or no? सॉल्व कर लो वॉल्यूम. मैं आंसर बता दूं 4190.5.
क्लियर. तो वॉल्यूम ऑफ बैलून मींस वॉल्यूम ऑफ हीलियम व्हिच इज इक्वल टू 4190.5 मीटर क्यूब. तो अब हमें वॉल्यूम ऑफ हीलियम भी मालूम है. मैं थोड़ा सा इधर से लिखना स्टार्ट करूं. 1.66 इनटू वॉल्यूम ऑफ हीलियम इज 4190.5 इनटू n. n मींस नंबर ऑफ मोल्स. नंबर ऑफ मोल्स मींस मास इन ग्राम्स अपॉन मोलर मास. व्हाट इज द मोलर मास ऑफ हीलियम? 2. एटॉमिक 2 के एटॉमिक नंबर होते हैं बेटा 2. तो मास होता है 4. ठीक है. इनटू आर. आर की वैल्यू मेरे को गिवन है 0.083. मैं यूनिट से पे चेक करूं कि प्रेशर बार नहीं था, टेंपरेचर हम केल्विन में ले रहे हैं. टेंपरेचर है 27 डिग्री इन डेसीमीटर क्यूब, राइट? बट वी हैव फाइंड इट आउट इन मीटर क्यूब. यस, वॉल्यूम शुड बी इन लीटर. वॉल्यूम शुड बी लीटर्स. लीटर में कन्वर्ट कर लो वॉल्यूम को. यस मैम. मैम दैट मैम आर इज गिवन इन डेसीमीटर क्यूब मैम. तो जो देखो So that volume should be in decimeter cube. हाँ तो यहाँ पे मैं volume को ही change कर दूँ. Volume में जब volume of balloon आ रही है वो तो 4.186.6 आ रही है. और कितना रहे? 4186.6. हो सकता है 4186 almost same as R की value के ऊपर depend करते हैं ना. तो मैं R की value sorry phi की value 22/7 लेती हूँ, थोड़ा सा आंसर में variation आ जाती है. ठीक है. अच्छा, व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन मीटर क्यूब एंड मीटर मैक्स का बताया था. किसमें? मीटर क्यूब और मीटर में. मैम 1 लीटर इज इक्वल टू पावर माइनस 5 किलो ग्राम. 1 लीटर इज इक्वल टू 10 रेज टू पावर माइनस 3 मीटर क्यूब. तो 1 मीटर क्यूब किसके इक्वल होगे? इनटू 10 रेज टू पावर 3. ठीक है. या क्या वॉल्यूम? तो प्रेशर मेरा था बार में, वॉल्यूम है मेरा लीटर में हो गया. आर की वैल्यू की सब हमने देख लिया. आर टेम्परेचर हो गया केल्विन में और ये हो गया नंबर ऑफ मोल्स. तो व्हाट इज नाउ मास? एम किसके इक्वल होगा? 4 इंटू 1.66 इंटू 4190 0.5 लोग चल जाएगा इंटू 10 की पावर 3 डिवाइडेड बाय 0.083 इंटू 300. इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं. ओके, पहले 10 की 4 इंटू 1.66 लेट्स मल्टीप्लाई. 4 6 24 24 26 2 6 36.64 into 4190. इसे मेरा इजी भी हो जाएगा. इंटू 10 की पावर 1 2 3 6. लिख सकती हूँ कैलकुलेशन इजी करने के लिए. इसको मैंने मल्टीप्लाई कर लिया. इसको मैंने डेसिमल को यहाँ पे स्टैंड कर लेती हूँ. 10 की पावर 6 अपॉन 0.083 इंटू 300. यहाँ पे 2 जीरो तो यहाँ के 8.3 इंटू 3. ओके, नाउ सॉल्व इट. ये 3 से इसको सीधा कट कर दो. 4.19 इंटू 2 इज ऑलमोस्ट सेम एज 8.3. यस और नो? 4.15 into 2 कितना होता है? 8.3. तो अगर मैं इसको करूंगी तो ये मेरा रफली आ गया 2. इसको भी मैं सॉल्व कर सकती हूँ तो आ गया 2.21. अब आंसर निकाल लो कितना आ रहा है मास. 770.64. अगेन निकाल देते हैं मास ऑफ हीलियम. ओके, मास ऑफ हीलियम जो आ रहा है 1117.
अच्छा मास ग्राम में आएगा, ओके तो ये आ गया 1.1, मैं बस 1 लिख रही हूं, 1.1 आगे जो भी आएगा आई एम नेग्लेक्टिंग इट इनटू 10 की पावर 6 ग्राम, ठीक है। और अगर मैं इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करूंगी, क्योंकि ये मेरा मास ऑफ बैलून था 100 किलोग्राम, तो आ गया रफली 1100, आप और एग्जैक्ट निकाल सकते हैं, इनटू 10 की पावर 3 किलोग्राम, तो दिस इज माय मास ऑफ हीलियम, ओके। मास ऑफ हीलियम आ गया मेरा। अब आगे करो, व्हाट इज द मास ऑफ फिल्ड बैलून, कितना एमएम मास ऑफ डिस्प्लेस देयर, वो मैं निकाल रही हूँ। पहले तो मैं मास ऑफ फिल्ड बैलून निकाल रही थी ना, तो मैंने मास ऑफ हीलियम निकाल लिया एंड आई हैव टेकन दिस सबमिशन के बाद मास ऑफ हीलियम ही आ रहा है ना, एप्रोक्सीमेट निकाला मैंने बहुत ही 1100 इनटू 10 की पावर 3 एप्रोक्सीमेटली, मास ऑफ फिल्ड बैलून विल बी 1100 इनटू 10 टू द पावर 3 प्लस 100 आया था। देखो मैंने रफ कैलकुलेशन की थी, आप एग्जैक्ट कर सकते हैं एग्जाम में, ये आया था मेरा 1.1 इंटू 10 की पावर 6 ग्राम, तो अगर मैं इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करना चाहती हूँ तो मैंने यहाँ पर 10 की पावर 3 किलोग्राम कर दिया और ये 3 यहाँ पर हो गया अप्रोक्सीमेटली 1100 इंटू 10 की पावर 3 किलोग्राम, यस और नो? होगा मैम 1.1 इंटू 10 टू द पावर 3, हाँ मैम ग्राम, ये 10 की पावर 6 आ रही थी बेटा, मैंने यही फिक्स कर लिया था, अगर आप देखो यहाँ पे मैंने इसको 4.19 ले लिया था, तो यहाँ पर 10 की पावर 6 कर दिया था मैंने, आप कैलकुलेशन चेक कर लो एक बार, ये आ रहा है 1.1 इंटू 10 की पावर 6 ग्राम अप्रोक्सीमेटली, आ रहा नहीं आ रहा मैग्नीट्यूड मैम, मैम 1.1 इंटू 10 टू द पावर 6 ग्राम केजी में 1.1 इंटू 10 टू द पावर 3 आ रहा है, आप केजी में आ गया, ठीक है 11 अप्रोक्सीमेटली 1100 केजी आ गया, ठीक है आगे आ गया। मैं थोड़ा सा क्वेश्चन रख कर दूं, ये मेरा आगे मास ऑफ हीलियम, नाउ व्हाट इज द मास ऑफ फिल्ड बैलून, व्हाट इज द मास ऑफ केजी, मास ऑफ फिल्ड बैलून, मैंने इसलिए कहा था क्वेश्चन अच्छा खासा लंबा है, 5 मार्क्स का रहेगा अगर आए कभी तो, मास ऑफ फिल्ड बैलून इज इक्वल टू 100 प्लस 1100 एप्रोक्सीमेटली, ये आ गया 1200 केजी, ठीक है। और अगर मैं इसको ज्यादा एक्यूरेट करूंगी ना, ये 1.7 आएगा, 1.11 आएगा यहाँ, तो अगर और एक्यूरेट करें तो 1 ले लेती हूँ, ठीक है। तो दिस इज माय मास ऑफ फिल्ड बैलून, नाउ व्हाट इज द मास ऑफ डिस्प्लेस्ड एयर, अब मेरे को क्वेश्चन में डेंसिटी गिवन थी, नाउ व्हाट इज द डेंसिटी ऑफ एयर, डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम, तो मैम मास इज इक्वल टू वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, तो मास इज इक्वल टू वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, वॉल्यूम कितना हम निकाल चुके हैं, व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ बैलून, मैम 4.19 0.5, अगर ये हवा में जाएगा तो जितना साइज का बैलून है उतनी ही तो एयर डिस्प्लेस करेगा, तो वॉल्यूम ऑफ एयर डिस्प्लेस इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ बैलून, तो वॉल्यूम ऑफ बैलून वाज 4190.5 इनटू 10 की पावर 3 लीटर इनटू डेंसिटी, डेंसिटी हो गए 1.2, अब यूनिट चेक करना पड़ेगा आराम से, किलोग्राम मीटर क्यूब में दे रखा है मैम, मीटर क्यूब में हमारा कर लेते हैं, मैंने इसलिए यूनिट लिखी है अभी, ठीक है। तो मास हो गया वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, वॉल्यूम है लीटर में और ये है मीटर क्यूब में,
तो इट्स अप टू मी कि मैं लीटर को मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर रहा हूं, जिसको देखो मैं नीचे का पोर्शन रख कर लूं, साथ साथ लिखते जाना ठीक है। नाउ 1 लीटर को अगर मैं कन्वर्ट करूंगी, व्हाट इज 1 लीटर इज इक्वल टू 10^-3 मीटर क्यूब, यस और नो? बताया था आपको 1 लीटर इज इक्वल टू 10^-3 मीटर। अपॉन मीटर क्यूब, तो आपकी यूनिट्स कैंसिल हो गए। और ये किसमें था आपका 4190 किसमें था? नहीं ठीक है, और ये किलोग्राम में था तो मास आएगा आपका किलोग्राम में। नाउ यू कैन सॉल्व इट, ये आ गया 4190.5 × 1.2 किलोग्राम। सॉल्व करो, यस व्हाट इज इट, मास ऑफ डिस्प्लेस हियर कैलकुलेट करके बताओ। 5028.6 तो अब मेरे को क्या निकालना है, पेलोड। व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर पेलोड, मास ऑफ डिस्प्लेस हियर माइनस मास ऑफ बैलून। हम नीचे क्या रख कर लो, क्वेश्चन बहुत लंबा है, इसको एक बार खुद सॉल्व कर लेना दोबारा से बिना देखे, पढ़ पढ़ के भी करोगे तो हो जाएगा। तो व्हाट इज पेलोड, मास ऑफ डिस्प्लेस्ड एयर माइनस मास ऑफ फिल्ड बैलून। इट इज रफली 38 समथिंग पॉइंट्स की वेरिएशन अलाउड है, डोंट वरी। 3.8 × 2.86 हां, पर अगर आपको लगता है ना कि आपने थोड़ा एक्यूरेटली नहीं किया तो आप इसको ऐसे भी ले सकते हैं, 3.8 × 10^3 किलोग्राम, सो पॉइंट्स खत्म ही हो जाते हैं आपके। ये हमारे आंसर में स्मार्टनेस होती है कि हो सकता है शायद इसमें आंसर दे रखा है 3811 और हमारा आ रहा है 3818, तो मैं इसको ऐसे ले जैसे 3.8 × 10^3 किलोग्राम, ये भी तो एक्सेप्टेबल है। ठीक है ओके मैम, बट इतने बड़े क्वेश्चन में तो कैलकुलेशन मिस्टेक के बहुत ज्यादा चांसेस होंगे ना बेटा, इतने ना बड़े क्वेश्चन आते नहीं है, लेकिन मुझे मालूम अगर मैं क्लास में नहीं कराऊंगी ना ये क्वेश्चन तो सब मेरे से पूछेंगे बार बार आके कि मैम ने क्वेश्चन नहीं कराया आपने, और ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है तो जनरली इस तरह का क्वेश्चन कम आता या 5 मार्कर में आएगा, 5 मार्क्स में तो कैलकुलेशन हो सकती है ना अच्छी खासी। It is not a 3 marker question. मैम जो इस बार मैम जो periodic test जो होगा मैम इस बार मैम उसमें 5 marker आएंगे क्या? Periodic में हम 5 marker का generally एक लंबा question नहीं देते। अगर 5 marker आएगा भी ना हम उसको 3 और 2 में divide कर देते हैं। मैम periodic subjective होगा। हाँ periodic तो subjective होगा। और school में ही होगा आपको मालूम है 9 to 12 can be called for the exam purposes in the school. ये गाइडलाइंस हैं अकॉर्डिंग टू द इशूड बाय द दिल्ली गवर्नमेंट, 9 to 12 कैन बी कॉल्ड फॉर द एग्जाम पर्पसेस। ठीक है तो सब्जेक्टिव होगा स्कूल में ही होगा, सब्जेक्टिव लोग एमसीक्यू टाइप ही होंगे। हाँ हाँ कुछ तो होगा बेटा, 1 मार्कर कुछ तो होंगे। ओके अभी कितना टाइम हो गया, वेट या ऑलमोस्ट नाउ यू कैन लीव। थैंक यू मैम, ओके थैंक यू मैम।